दोस्तों हमारा ट्रिप चल रहा तो है टाटा से भाई गुवाहाटी बता का, दे, जिसके बीच इनकी अभी हम लोग हैं गुवाहाटी सिलीगुड़ी साइड ट्रिप बंगाल में। चल रही है और सुबह बहुत सुबह तगड़े का से। हमारा प्लानिंग हुआ और है ये चिकन लोग अब बनाने का। ये बनाएंगे देखिए चिकन खाना, हमारा वो रेडी भी है और चिकन। प्याज मिर्चा लहसुन भाई सब कुछ काट ये के हमने सारा रख ली रेडी है। अब मटेरियल हम लोग को तैयार चाहिए एक है। अच्छा जगह जहाँ हम लोग और खाना बना स्पेस सके। ढूंढ रहे तो हैं गाड़ी बढ़िया का टॉप गियर लोकेशन लगाते जहाँ हैं, पे ढूंढने बैठ लगते हैं के वो आराम से जगह। तगड़े दोस्तों से तो 1 खाना घंटा खाया ड्राइव जाए। करने के बाद हम लोग और को मिलता है गुवाहाटी एक के गेट, आसपास जिसके ये चारों लोग ने एक तरफ आज हम लोग पेड़ बनाएंगे मिला। खाना। अच्छा, तो यहाँ सारा पे सामान लगा लेके के इन नीचे लोगों हम ने लोग उतर गाड़ी चुके के हैं और ये देखिए रोका। पापा रेडी है खाना बनाने के और लिए। अच्छा, अभी लोग खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। लो भाई, खाना बनाने की तैयारी कर चुके जा रहे हैं इसमें हैं और चिकन खाना डालने के बन लिए। रहा ये देखिए है। चिकन और ये दोनों एक साथ अब और खोलेंगे ये इसको। चिकन विकन डाल दिया, बढ़िया चिकन, दोस्तों ये हमारा खाना मसाले बन गया वसाले। है। और अब देखिए हम तैयार जा भी रहे हो हैं गया खाने के इतनी लिए। जल्दी, टाइम वाह भी भाई। काफ़ी हो गया है। मगर भाई एक चीज़ ये बताओ, इनके में हर चीज़ में दोस्तों तैयार करने चावल के और लिए चिकन ही देख सकते हैं होता है, सलाद वगैरह रोटी सब नहीं काट के होती रेडी है। है। ये बात सही है, रोटी नहीं होती इन लोग में।